अभी देखो आज जैसे एक तो हाईवे बंद है अपना महादेव नगर के पास बंद था और ये गाड़ी अभी अभी जस्ट पलटी हुई देख रहे हो, अभी जस्ट पलटी हुई है और जो कि अधिकारी हॉस्पिटल के सामने अभी जस्ट गाड़ी पर लॉरी पलटी हुई है। तो फ्रंट कैमरे से कुछ व्यू दिखाता हूँ, देख लो फ्रंट कैमरे का व्यू। पलटी और इस तरफ देख रहे हो पानी का बहाव कितना तेज है। पानी सुबह से रास्ता बंद था, अभी चालू हुआ अभी, और ये गाड़ी का पलटी का नज़ारा। तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। ये मान में हुआ एक्सीडेंट है, मान ओसवाल के पास में, पीछे दिख रहा है अधिकारी हॉस्पिटल के पास में। तो सब्सक्राइब करो, शेयर करो और लाइक करो, बने रहो वीडियो के साथ में।